हेलो एवरीवन, दिस इज केसी। वेलकम बैक टू एपिलेप्सी थर्सडेज। आज हमारे साथ एक नए एपिलेप्सी वॉरियर है जिनका नाम है यशोदा वाकणकर। और ये सिर्फ एक योद्धा नहीं, बट शी हैज बीन डूइंग ग्रेट वर्क व्हेन इट कम्स टू एपिलेप्सी स्प्रेडिंग अवेयरनेस और फॉर दैट मैटर वर्किंग फॉर द कॉज। वेलकम यशोदा। Thank you, Ketki, for inviting me. Thank you so much for saying yes and coming on this channel. So, क्या हम directly शुरुआत करें interview के लिए? Yes, sure. Yes. खूब प्रश्न है करण माजा करें। So, at what age were you diagnosed? I ask that question to everyone. At what age were you diagnosed? Yes. I was diagnosed with epilepsy when I was 7 years old. And I had, मुझे बाकी कुछ बीमारी नहीं थी, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं था. But one day, just I came from school and I fainted down. And my parents took me to the hospital. And then that was diagnosed as epilepsy because later also I started getting seizures. So that was the start. So for the audience who do not know, that Yashoda's parents are both doctors. They are very renowned doctors. Especially जैसे rural areas में होता है या फिर normal parents होते हैं, उनको epilepsy के बारे में तो ज़्यादा पता नहीं होता. But आपके parents दोनों doctors हैं, तो उनको already पता था. So how was their reaction? How did they tell you about it? Did they not tell you about it? What was it? Ketki, I would say that I'm very lucky to have these parents, Dr. Anil Outset and Dr. Anita Outset, because they managed me very well. From the beginning, they showed me epilepsy very positively, and I never cried because I have epilepsy or so. In fact, they told me how to live with epilepsy, and they told me how to make a friendship with epilepsy, and they told me how I should start life even if I have epilepsy. So it was very nice of them. No, but you were 7 years old. 7 साल के बच्चे को कैसे समझाते हैं कि तुझे epilepsy है? क्योंकि एक्चुअली उन्होंने ऐसा कभी बताया ही नहीं. हाँ, ऐसा ये वर्ड भी कभी यूज नहीं किया कि तुझे एपिलेप्सी है, ऐसा कभी वर्ड भी यूज नहीं किया. इनफैक्ट जब मुझे वो मिर्गी के दौरा आता था, तो हमारे घर में कभी हमने फिट ये वर्ड यूज भी नहीं किया. आई यूज टू से थोड़ा त्रास झाला, मैं मुझे थोड़ा त्रास हो रहा है, थोड़ी तकलीफ हो रही है, इतना ही. So we use that verse to make it normalize, and they showed me this very friendly. I will give you one example, because even if I was 7 years old, I used to take my own medicine. As I always share this, that they I had one medicine in the morning and one in evening, in night I mean. So my father made two bottles, and on one bottle there was a picture of sun. And on another bottle, there was a picture of moon. So they told me that in morning, I have to take that sun tablet. And in evening, I have to take that moon tablet. So I was so happy and I was so excited to take those tablets. So every day, I used to look forward for take those tablets. And one thing they did, that they made the connection of my my brush and medicine. That when I would do my morning brush, I will take my medicine. And when I will do my evening brush, I will take my medicine. So that was a connection. So as generally as normal people, when we wake up, we go to the bathroom and we brush. So that becomes the connection. And we do it regularly. So that happened. And I started taking medicines regularly. एक्चुअली यही मैं सवाल आपसे पूछने वाली थी, जब आपने कहा कि 7 साल की उम्र में आप खुद अपने मेडिसिन लेने लगी थी, तो मुझे यही सवाल था कि आपको कैसे याद रहता था कि आपको सुबह शाम लेनी है. बट ये कनेक्शन अमेजिंग है, क्योंकि तभी तो मतलब फोन्स भी नहीं थे कि भाई अलार्म लगा दिया या फिर कुछ ऐसे किया.
इनके पेरेंट्स ने दो बोतलें बना के रखी थी, एक पे सूरज था दूसरे पे चंद्रमा था, और सुबह शाम खुद लेना है। 7 साल की उम्र में भी आदमी इंडिपेंडेंट हो सकता है। दिस इज व्हाट आई वांटेड टू टेल यू ऑल। अंकित की अब आज भी हमारे यहाँ जो जो एपिलेप्सी फ्रेंड्स आते हैं ना, तो हम सबके पेरेंट्स को यही बताते हैं कि आपके बच्चों को इंडिपेंडेंट बनाओ। और अनफॉर्चुनेटली आजकल तो क्या होता है, यदि कोई 20 साल की हो बच्ची, तभी भी माँ ही दवाइयाँ देती है। तो हम बताते हैं कि अरे 20 साल की है, लेट हर टेक हर मेडिसिन, एंड पेरेंट्स कैन कीप एन आई इफ शी इज टेकिंग रेगुलरली और नॉट। But however, we have to make our children independent, I feel. These days, yeah, हमारे पास आते हैं, इसका मतलब क्या ये हम आगे जानने वाले हैं, आई विल लेट यू नो, बट बिफोर दैट सो एज यू सेड इमोशनली इट वॉज वेरी पॉजिटिव, इट वॉज अ वेरी पॉजिटिव एनवायरमेंट। एपिलेप्सी एक दोस्त है जिसके साथ आप झगड़ते हैं, लड़ते हैं, लेकिन वापस दोस्ती भी हो जाती है, ऐसा एक दोस्त की तरह आपको इंट्रोडक्शन दिया गया था। लेकिन आपके जो स्कूल फ्रेंड्स थे या फिर स्कूल टीचर्स थी, उनको जब ये बताया गया तो हाउ वाज देयर रिएक्शन, हाउ डिड दे कम एंड टॉक टू यू अबाउट इट? उन्होंने भी बहुत अच्छी तरह से लिया, मुझे अभी कभी भी ऐसा बैड एक्सपीरियंस नहीं आया। I never had that bad experience that someone is teasing me or so. Mainly, I will tell one thing here that purposefully my parents put me and my sister in the corporation school, in the municipal school, which was in a slum area of Pune. And we used to go to that school that was and in the vernacular language. So they were proud to do that. And my friends around me and my teachers, they used to treat me very well. And after fifth standard, we went to normal Marathi school in Pune. And there also, my parents told to the principal first that she has epilepsy, but she will manage herself, so you don't have to do anything. Because I never used to fall down. I had complex partial seizure. So, jabhi jabhi mujhe mirgi ke daure aate the, so I used to get confused. Mera ek haath, right hand, aisa aisa hilta tha, ye face aisa hota tha. और ऐसे सब एक्शंस होते थे, बट आई नेवर यूज्ड टू फॉल डाउन। तो वो कुछ प्रॉब्लम नहीं था, गिरने का प्रॉब्लम नहीं था। इसलिए मेरे पेरेंट्स ने वो स्कूल में भी टीचर्स को बताया था कि उसको यदि ये हो गया तो आप कुछ भी मत करो, वो शी विल मैनेज हरसेल्फ। एंड वन मोर थिंग दे डिड दैट, माय टू फ्रेंड्स वर देयर एंड दे यूज्ड टू सिट टू साइड्स, लाइक वी यूज्ड टू सिट टुगेदर। तो या या तो उनको भी बताया था, और दे यूज टू टेक केयर ऑफ मी, और मेरी वैसे ज्यादा केयर करने की जरूरत ही नहीं थी। दे यूज टू जस्ट पैट मी, अशो आर यू ओके, ऐसे जस्ट ये करते थे, बट डोंट वरी वी आर विथ यू, ऐसे कुछ तो बोला तो बहुत अच्छा लगता है। और वो भी हम स्कूल से, घर से स्कूल तक साइकिल से जाते थे, बाइसिकल से। और कभी बाइसिकल चलाते चलाते मुझे मिर्गी का दौरा आ गया, ऐसा फीलिंग हो गया, सो आई यूज टू गेट डाउन। एंड फ्रेंड ऑफ माइन अंजू, शी ऑल्सो यूज टू गेट डाउन, एंड वी यूज टू स्टैंड फॉर 10 मिनट्स, 10-15 मिनट्स, और वो मुझे ये हेल्प करती थी साइकिल से उतरने के लिए। और 10 मिनट के बाद हम फिर साइकिल पे बैठ के स्कूल जाते थे। So there was this one thing which ate me up after we had our last talk, was generally ek mirgi ka daura ho jaye to hum turant waise to normal ho jate hain, lekin baad mein jo thakan mehsoos hoti hai, to uske recovery ke liye apne school mein kuch bataya tha, parents ne school mein kuch bataya tha, ya fir aap chutti liya karti thi the next day, how was it? नहीं, मेरे पेरेंट्स ने ऐसा बताया था कि उसको यदि कुछ थकान हो तो मुझे वैसे ही बेंच पे ऐसा सोने की परमिशन दे दो। हमारे स्कूल में वैसा बेड वगैरह था, पर मुझे वहाँ वो नहीं चाहिए था, क्योंकि ऐसे सब वहाँ जाना सोना ऐसा मुझे नहीं चाहिए था, क्योंकि मुझे भी इमीडिएट रिकवरी चाहिए थी। तो आई यूज टू स्लिप ऑन द बेंच लाइक दिस फॉर 15 मिनट्स, एंड दैट वॉज परमिटेड फॉर मी। और ऐसा भी होता था कभी कभी, हाँ ऐसा भी कभी कभी होता था, जब मेरी मॉर्निंग शिफ्ट थी स्कूल की, तो
हम सुबह की टैब लेते तो सुबह थोड़ी नींद आ जाती है, और उस करेक्ट टाइम तो टैबलेट्स अलग थे। तो हमारे जब रिसेस थी 9 to 9:30 समथिंग लाइक दैट, सो आई यूज टू स्लीप दिस एंड दैट वाज क्वाइट इनफ फॉर मी। सो फॉर द ऑडियंस उस टाइम पे माने शी इज टॉकिंग अबाउट द 80s एंड लेट 80s यस, लेट माय 80s एपिलेप्सी स्टार्टेड इन जुलाई 1979। इट स्टार्टेड इन 79, 79 या एंड सो अर्ली 80s यस सो इवन ड्यूरिंग 90s द मेडिसिन्स वर प्रिटी क्वेश्चनेबल कंपेयर्ड टू नाउ यस दैट वी हैव मॉडर्न मेडिसिन तो ये तो बात है अर्ली 80s की तो तभी तो मतलब काफी कुछ था ही नहीं वैसे देखा जाए तो अवेयरनेस तो छोड़ो मेडिकली भी थिंग्स हाँ वर नॉट देयर सो लेट्स गेट ऑन टू आर नेक्स्ट सेक्शन व्हिच मेक्स मी गेट हियर इज तो आपने एनजीओ इनका एनजीओ है फॉर द ऑडियंस इट इज नेम्ड संवेदना फाउंडेशन तो ये एनजीओ का ख्याल किया आपको बचपन से आया तभी क्योंकि मेडिसिन्स इतनी अवेलेबल नहीं थी क्योंकि तभी ऐसा ये था कि भाई मुझे कहीं पे लाइक यू नो आई कुडंट बी हेल्प इवन दो माय पेरेंट्स वर डॉक्टर्स माय पेरेंट्स आर डॉक्टर्स नॉट वर सॉरी माय पेरेंट्स आर डॉक्टर्स So I should you had that thing in you wherein you had to help people or how did the NGO come into existence? When did that germ get into your head? एक्चुअली कैसा था केतकी, कि हमारे घर में भी वैसे सोशल वर्क का एनवायरनमेंट हम मैंने बचपन से देखा था। इवन इफ माय पेरेंट्स दे आर एमबीबीएस डॉक्टर्स, माय मदर पास्ट अवे लॉन्ग टाइम बैक, बट माय फादर इज स्टिल देयर। सो बट बोथ ऑफ देम वेर इन सोशल फील्ड्स फ्रॉम द बिगिनिंग, एंड रन अ हेलो स्कूल। हेलो हेलो कैन यू हियर मी? यस नाउ आई कैन हियर यू आई को है का? या ओके। सो इंटरनेट आई हैड दैट कनेक्शन एनवायरनमेंट ऑफ द सोशल वर्क। एक मिनट समथिंग रॉन्ग विद द इंटरनेट कनेक्शन आई थिंक आई को आता है हुए थे माला हाँ ओके यस आता So है you बोलो। always had हाँ हो yes sorry yes so you were saying that you always सो had a social work environment in the family Oh, so I have seen that in many aspects. So because my parents used to work in different fields, and since my father is also a writer, he used to go बाबा ऐसे वेगवेगळ्या काही सामाजिक प्रॉब्लेम असतात तिथे जायचा, ते लिहायचा, किंवा ती माणसं घरी यायची, तर ते इम्पॅक्ट, सोशल इम्पॅक्ट होते। शिवाय आम्ही लहानपणी कॉर्पोरेशनच्या शाळेत झोपडपट्टीत शिकलो असल्यामुळे समाजाची रियालिटी मी पाहिली होती, त्यामुळे असं कधी ते चढून जाण्याचं हे नव्हतं की आपल्याला खूप काही करायचं आहे। उलट पाय जमिनीवर राहिले ते आईबाबांमुळे असं मला वाटतं। बट वाय आय स्टार्टेड दिस एनजीओ, बिकॉज बिफोर स्टार्टिंग एनजीओ आय वेंट थ्रू द ब्रेन सर्जरी अँड इन 2003, अँड आफ्टर दॅट आय वॉज अब्सोल्युटली सीजर फ्री। सो वेन आय केम होम अँड आय रिअलाइज दॅट आय वॉज सो हॅपी दॅट आय एम नॉट गेटिंग टू गेट एपिलेप्टिक सीजर्स नाउ। सो आई वॉज सो हैप्पी, और ऐसा लग रहा था अभी कुछ लाइफ में प्रॉब्लम्स ही नहीं है बाकी। ऐसा ये फनी विचार ये मन में था। एंड आई वॉज जस्ट सिटिंग इन द विंडो एंड आई वॉज सीइंग डाउन, सो आई सॉ सम चिल्ड्रन प्लेइंग, एंड सडनली आई रिमेम्बर दैट वन ऑफ द चाइल्ड ही यूज टू गेट एपिलेप्टिक सीजर। तो मैंने सोचा अरे ये इसको भी एपिलेप्टिक सीजर आते हैं। फिर मुझे याद आने लगा उसको भी आते हैं, उसको भी आते हैं, हमारे जो मालूम है जो जो। सो मुझे कनेक्शंस लगा वो हाँ, सो मुझे ऐसा लगा कि व्हाई आई एम सेइंग दैट अभी कुछ प्रॉब्लम ही नहीं है लाइफ में। ऐसा कहना ही नहीं चाहिए, क्योंकि अभी मेरी एपिलेप्सी की सर्जरी हुई है, पर और भी बाकी कितने लोगों को है। और वैसे भी एपिलेप्सी सर्जरी है तो भी डॉक्टर हमें हमेशा कहते हैं ना कि यू आर 99% रिकवर्ड, 1% तो हमारे हाथ में नहीं है। सो 100% तो हाँ कोई भी कुछ भी गारंटी नहीं हाँ दे सकता या इंसान तो तो चलते चलते भी हार्ट अटैक आके
they passed away. So yeah, absolutely. So that was the moment when I decided to work for people with epilepsy. And then I started surfing on internet, meeting people, and I got the information. And then I started Samvedana Foundation Epilepsy Support Group. So aapne shuruaat ek support group se ki, ki lokane ekatra yaavo. आपण एकटे नाही होत या जगात, कारण एकटेपणाचा हे खूप फिलिंग येतं बेसिकली जेव्हा डायग्नोज होतो माणूस तेव्हा. पण तुम्ही मॅरेज ब्युरो क्षेत्रातही गेलात, लाईक संवेदना इज द ओनली मॅरेज ब्युरो फॉर पीपल विथ एपिलेप्सी इन इंडिया ऍज ऑफ नाव. मॅरेज ब्युरो काय म्हणते? सांगते बरोबर आहे. सो एपिलेप्सी वधूवर मंडळ हे आहे आपलं, वधूवर मंडळ. येस, तर हे आम्ही का सुरू केलं मी सांगते. की मी आधी जसं म्हणलं की आपण खूप गोष्टी गृहित धरतो, जसं आपले हे पालक आहेत आपण त्यांना गृहित धरतो, पण नंतर आपण इतर गोष्टी बघतो, अरे आपल्या पालकांनी खूप केले आपल्यासाठी, आपल्याला नंतर जाणवतं. तसंच मला एपिलेप्सी असतानाच मला पराग भेटला आणि आमचं लग्न झालं, तेव्हाही मी खूप गृहित धरलं की अरे हे काय होतच असं. पण आय एम सॉरी, आय एम गोइंग टू इंटरप्ट यू. Yours was a love marriage or an arranged marriage? It was a love marriage, but how it happened that I will tell you. That what my mother did from the childhood, she helped me to build up confidence in myself, and from childhood she taught me to show my epilepsy proudly. So I never had that inferiority complex, or I never had that any inferior or so about epilepsy. So I used to talk about epilepsy openly from childhood. So वैसे भी जब आप ऐसे openly बोलते हैं तो लोग भी आपको कभी inferior समझते नहीं है, ये मेरा experience है. आपने openly बोलना ये बहुत जरूरी है. हाँ, अगर आप खुद की ही रिस्पेक्ट ना करें तो दूसरे लोग आपकी रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, वैसे ही ये फंडा yes. है कि yes. so, तो वैसे ही पराग की और मेरी दोस्ती हो गई थी, और and we decided to get married. ऐसे हो गया. पर जब हमने डिसाइड किया तो मन में आया, क्योंकि when पराग told his parents that she has epilepsy, then of course they were worried, because normal parent तो सोचते ही है ना कि अरे क्या है उनको. But he told them that she is on the medication, etc. And main thing was, Parag was very firm with this, with his opinion that I am going to marry Yashoda. So he was very firm on that. इसीलिए बाकी ने कुछ किसी ने कुछ कहा नहीं ऐसे. कुछ कहा नहीं. So I'm going to. It's a very personal question. If you're uncomfortable, just say so. We won't proceed. In which year did you get married? We got married. See, I am now 48 years old. अभी 4th of November को मुझे 48 complete हो गया. You are 48 years old. Yes. Okay, for anyone out there, she is nearing her 50. She doesn't look that way. Definitely not. I have to say this to you. But wow. Okay, sorry. Yes, so I got married when I was 24. Okay, so that was, I have to do, अरे बहुत math. 1997. So for the audience who does not know, I have to share this, that till 1999, a person with epilepsy could not get married. They were not allowed to get married. उनकी शादी मानी ही नहीं जाती थी court के हिसाब से. And it could be held as a ground for divorce. Abhi aise nahi hota. Abhi people with epilepsy, jinko epilepsy hai, wo shaadi kar sakte hai aur unki shaadi mani jati hai court mein. To jab aapne shaadi ki, aapko ye law ke bare mein pata tha ki aisa kuch law hai India mein ki aap shaadi nahi kar sakte? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं. और उससे पहले भी बहुत सारी शादियां हुई थी, क्योंकि हमारे पेरेंट्स, हमारे मासी, ग्रैंड पेरेंट्स, उनके जनरेशन में भी कोई ना कोई ऐसा होगा ही, क्योंकि बहुत शादियां होती थी. बट द थिंग इज, अभी आप ये टॉपिक पे बोल रहे हैं इसलिए मैं बताऊंगी कि ये लॉ कैसे आ गया, नया लॉ
कि हाउ हमें अभी कैसे शादी करने की ये परमिशन है, परमिशन क्योंकि मिल गई. डॉक्टर के एस मणि फ्रॉम बैंगलोर, he was a neurologist and he had dedicated himself for the topic of epilepsy. और उन्होंने ये फाइट किया कि ये जो है कि person with epilepsy has rights to get married. तो वो जो लॉस में चेंजेस करके उन्होंने लिया, एंड ही फॉट इन द सुप्रीम कोर्ट फॉर मेनी इयर्स. बट आई एम सो हैप्पी दैट इट हैज हैपेंड. थैंक गॉड फॉर दैट, बिकॉज ऑफ डॉक्टर के एस मणि पीपल लाइक अस कैन गेट मैरिड आफ्टर दैट. एंड पहले तो खारिज ही किया जाता था, अगर लीगली आपका मैरिज ही अगर खारिज किया जाता है, अगर रिकग्नाइज ही नहीं किया जाता, तो जो सारी औरतें जिनको एपिलेप्सी थी और जो अपने हस्बैंड के ऊपर फाइनेंशियली डिपेंडेंट थी, उनको एलिमनी भी नहीं मिला करती थी, क्योंकि वो मैरिज ही मानी नहीं जाती थी. तो ऐसे अभी नहीं है. सो वी शुड ऑल बी थैंकफुल टू डॉक्टर के एस मणि फॉर दिस. सो कमिंग बैक टू यू एंड पराग, सो यू वर फ्रेंड्स बिफोर यू गॉट मैरिड. Yes. तो क्या उन्होंने शादी से पहले भी आपके सीजर्स देखे थे, आप किस दौर से गुजरते हैं? क्योंकि हमारी फ्रेंडशिप 2 साल की थी. उस शादी से पहले 2 साल वी यूज्ड टू नो, वी यूज्ड टू मूव अराउंड, एंड सो ही हैज सीन माय एपिलेप्सी सो मेनी टाइम्स. इवन उस टाइम 2 व्हीलर्स थे, तो हम घूमने के लिए जाते थे, तो कभी मैं पीछे बैठती थी ना, तो वो मुझे बताता था कि सिर्फ मुझे ये होल्ड करके बैठो, क्योंकि मुझे समझ जाएगा कि अभी तुझे सीजर आ गई है. क्योंकि मेरा हाथ, मैं जब ऐसे होल्ड करती थी ना, तो मेरा हाथ ऐसा घट्ट एकदम होतो, एकदम टाइट होतो. त्याला त्याला लगेच समजायचं आणि तो साईडला गाडी घेऊन थांबायचा. पण मला हे त्याचा खूप चांगुलपणा वाटतो की त्याला हे एवढं माहिती होतं, तरी सुद्धा ही वॉज व्हेरी ओपन माइंडेड. सो दॅट्स बिकॉज ही लव्ड यू. बट देर आर सो मेनी पीपल आउट देर हु डू नॉट फाइंड दॅट लव. ऐसे बहुत सारे लोग है की आपको आपका प्यार मिला जिंदगी में, लेकिन बहुत सारे लोगों को प्यार नहीं मिलता, जिसकी वजह से वो मैट्रिमोनी साइट्स पे जाते हैं और एपिलेप्सी ये वर्ड सुन के ही उनको एक ना मिल जाती है. तो विच एब्सोल्युटली. सो वेयर इन वी कम बैक टू योर मैरिज ब्यूरो, तुम्हें वर वधु हमने हाँ तर तुम्ही ही सुरू करण्या मागचं काय हे होतं? आधी आम्ही 2004 मध्ये संवेदना फाउंडेशनची सुरुवात झाली. फेब्रुवारी 2004 मध्ये संवेदना फाउंडेशन एपिलेप्सी सपोर्ट ग्रुपची पहिली मीटिंग झाली. आणि मलाही आधी माहिती नव्हतं, म्हणजे क्लिअर आयडिया नव्हती की आपण काय काय करणार आहोत. त्यामुळे आपल्या आमच्याकडे खूप जण यायला लागले, आणि जसजसे यायला लागले तसं मीच पहिल्या मीटिंग पासून सगळ्यांना जाहीर केलं की हा गट काही मी नाही चालवते, आपण सगळे मिळून चालवतोय, आणि जे जे आपल्याला प्रॉब्लेम समोर येतील ते आपण फेस करायचा प्रयत्न करू आणि आपण सगळे मिळून सॉल्व्ह करायचा प्रयत्न करू, असं मी पहिल्यापासून सगळ्यांना आवाहन केलं होतं. आणि त्यामुळेच आमची पहिल्यापासून कोअर टीम बनून गेली, आणि बरेच आमच्यातले आता 6 पेरेंट्स आहेत किंवा एपिलेप्सी असणाऱ्या व्यक्ती आहेत की ज्यांनी या कामासाठी वाहून घेतलंय स्वतःला, आणि आम्ही सगळे मिळून ही संस्था तेव्हापासून चालवतो. तर आमच्या इथे आमचं काउन्सिलिंग सेंटर आम्ही सुरू केलं पहिल्यापासून, तेव्हा असं जाणवायला लागलं की मॅरेज हा एक फार मोठा प्रॉब्लेम आहे. कारण काउन्सिलिंगसाठी लोक यायचे तर तेव्हा ते खूप वेळा विचारायचे, म्हणजे काही जण विचारायचे की माझी मुलगी लग्नाच्या वयाची आहे, तर मग ते लग्न जमवताना आम्ही सांगू की नको सांगू, सांगितलं तर कसं सांगू, कधी सांगू. आणि मग ते असं पण म्हणायचं की आम्ही काही ठिकाणी सांगण्याचा प्रयत्न केला पण लगेच नकार आला, मग आम्ही काय करू. किंवा काही पालक आमच्याकडे असे आले आणि ते म्हणले की आम्ही व्यवस्थित सांगून केलं पण लगेच लग्न लगेच मोडलं. किंवा काहींनी असं सांगितलं की म्हणजे त्या मुलाला एपिलेप्सी होता, ते आई वडिलांनी आधी काही सांगितलं नव्हतं, न सांगता केलं लग्न, आणि मग लग्नानंतर त्याला खूप मोठी सीजर आली आणि मग ते त्या मुलीला तिची फसवणूक केल्यासारखं वाटलं, त्यामुळे त्यांचं लग्न मोडलं. काही काही मुलींनी ऍक्सेप्ट सुद्धा केलं आणि त्यांनी ते लाईफ लॉंग तसं ऍक्सेप्ट करून त्यांची काळजी वगैरे घेतली. पण मग ही अशा खूप निगेटिव्हच, ह्याच्यातल्या 99% निगेटिव्हच बाजू असल्यामुळे आम्ही विचार करायला लागलो की यासाठी आपण काय करू शकू. तर माझे कलीग येत मोहन फाटक म्हणून, तर त्यांची ही आयडिया, तर ते म्हणाले की आपण एपिलेप्सी वधूवर मंडळ सुरू करू. तर आधी आम्हाला सगळ्यांना पण वी वेअर कन्सर्न दॅट हाऊ कॅन वी स्टार्ट एपिलेप्सी मॅरेज ब्युरो अँड हाऊ कॅन वी डू फॉर दॅट.
So Mr. Phatak, what he did that he went to all the neurologists in Pune and he talked about that with them, that can a person with epilepsy get married, etc. आणि जास्तीत जास्त न्यूरोलॉजिस्टने सांगितलं की हो, म्हणजे तुम्ही जर नॉर्मल असाल, नॉर्मल म्हणजे बुद्ध्यांक नॉर्मल असलेली मुलं मुली तुम्ही असता आणि एपिलेप्सी जर तुम्ही बाकी तुमच्या पायावर उभे आहात तर तुम्ही नक्कीच लग्न करू शकता. पण अर्थातच जी मतिमुंद मुलं असतात त्यांच्यासाठी आपण करू नये, कारण हे त्यांचं लाईफच डिस्ट्रॉय केल्यासारखं होतं, कारण त्यांना ती समज नाहीये. तर असं अनेक या न्यूरोलॉजिस्टने सांगितल्यामुळे आम्ही 2008 एपिलेप्सी वधूवर मंडळ सुरू केलं संवेदना फाउंडेशनचं. तर त्यावेळी सुरू कसं केलं असं विचारशील तर मी पेपरमध्ये लेख लिहिला. मला लिहायला खूप आवडतं. बाबाकडनं लेख बद्दल आय एम सॉरी मी हे इंटरप्ट करते आणि याच बद्दल मी बोलतेय आणि तुम्ही ते नंतर कंटिन्यू करा. सो यशोदा वाकणकर यांचा एक लोकसत्ता राईट पेपरचं नाव नाही मी विसरलो, लोकसत्ता. तो जनरली महाराष्ट्रीयन लोकांच्या घरी एक इंग्लिश पेपर आणि एक मराठी पेपर असे दोन येतातच. आणि जनरली ते टाइम्स ऑफ इंडिया आणि लोकसत्ता किंवा हिंदुस्तान टाइम्स आणि महाराष्ट्र टाइम्स असेच असतात. तर आमच्याकडे टाइम्स ऑफ इंडिया आणि लोकसत्ता यायचा. जेव्हा मला एपिलेप्सी डिटेक्ट झाली, अनफॉर्च्युनेटली आपल्या सोसायटीमध्ये अजूनही मुलगा असो वा मुलगी, वय वर्ष 10 असो का 15, पुढे शिक्षणापेक्षाही लग्न होईल का, कसं होईल का ह्याचाच विचार केला जातो. आणि हा लेख लोकसत्तामध्ये छापण्यात आला होता आणि हा लेख माझ्या आईबाबांनी वाचला आणि वाचल्यानंतर मला वाचायला दिला. आणि ऍक्च्युली टू बी ऍब्सोल्युटली ब्रुटली ऑनेस्ट, यशोदा वाकणकर वॉज द फर्स्ट पर्सन हू मेड मी रिअलाइज दॅट येस, अ पर्सन रिगार्डलेस ऑफ मॅरेज बट अ पर्सन विथ एपिलेप्सी कॅन लीड अ नॉर्मल लाईफ. So I have to thank you enough if I haven't thanked you previously, Yashoda, whenever we have met. Arey. If I haven't thanked you, because you were the first person who made me realize, not my doctors, definitely not my neurologist, you know the history regarding me and my neurology, but you were the first person who made me realize, who made me feel that empowerment and acceptance and that yes, I can live my life. Now back to the article. Thank you so much Ketki. मला नेहमी असं वाटतं की प्रत्येकाच्या लाईफ मध्ये कुठे ना कुठे टर्निंग पॉइंट असतो आणि कुणी जर मला थँक्यू म्हटलं ना तर मलाच असं ओझं होतं. त्याच्यामुळे मी काय करते, मी त्या व्यक्तीला सांगते की तुम्ही मला थँक्यू म्हणण्याच्या ऐवजी तुम्ही अजून एकाला मदत करा. पण तू तर ऑलरेडी खूप जणांना मदत करतेस, त्याच्यामुळे तू ते आभार सगळीकडे पसरवतेस, ही खूप चांगली गोष्ट आहे. तर मी लग्नाच्या बाबतीत बोलते. Yes. कि हे मॅरेज ब्युरो आम्ही सुरू केलं, तर त्याला तो पेपरमध्ये लेख आल्यावर अर्थातच मला खूप फोन आले. पहिल्याच दिवशी 100 फोन वगैरे आणि ईमेल्स खूप यायला लागल्या आणि खूप जण डायरेक्ट येऊन आमच्या पुण्यात निवारामध्ये जे सेंटर आहे तिथे येऊन डायरेक्ट येऊन भेटायला लागले. अनेक जणांनी नाव नोंदणी करणं सुरू केलं. सॉरी सॉरी एक्झॅक्टली हे सेंटर कुठे आहे हे प्लीज सांगाल का? हा, पुण्यामध्ये नवी पेठ नावाचा एरिया आहे, तिथे निवारा वृद्धाश्रम आहे. हे निवारा वृद्धाश्रम तुम्ही म्हणजे टॅक्सीवाल्याला सांगा किंवा रिक्षावाल्याला सांगा, कुणीही तुम्हाला आणेल, कारण ते 150 जुनं आहे पुण्यात. तर त्याच्यामुळे निवाराच्या आवारातच आम्ही एक जागा आहे, तिथे आम्ही काम करतो. तर दर बुधवारी संध्याकाळी 4-6 आम्ही तिथे असतो, म्हणजे एव्हरी वेनसडे इव्हिनिंग 4-6 वी विल बी देअर. आणि आमचं संवेदना .org म्हणून वेबसाईट आहे, त्याच्यावरही लोक आता रजिस्टर करतात. तर हे आम्ही सुरू केलं तेव्हा आम्हाला पहिल्यांदाच 100-150 लोकांनी लगेच येऊन नाव नोंदणी केली मॅरेज ब्युरोमध्ये. मग आमच्या मनात विचार आला की अरे पण व्हॉट नेक्स्ट, की आता हे रजिस्टर झालं, आता पुढे काय, आता हे सगळे भेटणार कसे, कारण ऑल ओव्हर महाराष्ट्र आहेत. त्यांनी नुसतं रजिस्टर करून ते थांबलेत आणि त्या काळी काय लगेच आम्ही वेबसाईट नव्हती केली. तर मग आणि दुसरं असं की वेबसाईट वगैरे आजकाल सगळे असतं टेक्नो सॅव्ही लोक, पण तरी सुद्धा नॉर्मल महाराष्ट्र आपण जो म्हणतो ना, नॉर्मल भारत, तर तो 80% लोक अजूनही पर्सनली भेटून काउन्सिलिंग किंवा पर्सनली भेटून नाव नोंदणी करणं यालाच महत्व देतात. त्यामुळे आपल्याला नॉर्मल तऱ्हेने जाणं
हे खूप महत्वाचं असतं. तर म्हणून आम्ही ठरवलं की आपण एपिलेप्सी वधूवर मेळावा आयोजित करावा. तर ती पण युनिक आयडिया होती, कारण आजवर असं कधीच झालं नव्हतं. तर म्हणजे माझ्या माहितीत तरी, त्याच्यामुळे 2008 मध्ये पुण्यात आम्ही पहिला एपिलेप्सी वधूवर मेळावा भरवला. तर तेव्हाही मनात होतं की अरे कोणी येतील का, नाही आले तर एक एक दोन येतील का, किती येतील वगैरे हे सगळं होतं. पण त्यालाही म्हणजे 150 लोक आली होती. त्याच्यातली वाव काहीतरी 28 28 मुलं आणि 21 मुली आणि बाकी त्यांचे पालक असं एवढे आले होते. आणि तेही सगळ्या खेड्यापाड्यातनं वगैरे असे असे पण आले होते, अगदी नागपूर वरून पण आले होते, यवतमाळ. अरे आणि बापरे काही काही तर मग आमच्या नंतरच्या मेळाव्यांना कधी बंगलोरहून म्हणजे फ्लाईटने आली एक मुलगी, किंवा एक मध्य प्रदेशातून आला, असं खूप वेगवेगळ्या राज्यांमधनं सुद्धा नंतर यायला लागले. तर हे आम्हाला खूप युनिक वाटलं की याची एवढी गरज आहे हे जाणवलं. आणि मग असे मेळावे आम्ही एकाडेक वर्ष किंवा आता तर आम्ही दरवर्षीच घेतो, तर मग असे आम्ही खूप घ्यायला लागलो. आजवर आम्ही 8 मेळावे घेतले आणि मला सांगायला खूप आनंद होतो की आजवर या सगळ्याच्यात ना 29 लग्न झाली आहेत. आणि त्या 29 लग्नांमध्ये ते मुलं आणि मुली सगळेच्या सगळे दे आर लिव्हिंग विथ कंट्रोल्ड एपिलेप्सी. आणि आता त्यांचा नॉर्मल संसार सुरू आहे, त्यांना नॉर्मल मुलं आहेत. जसं नॉर्मली कुठल्याही लग्नात होत तसं ना. द हो प्रॉब्लेम हा आहे की गैरसमज असतात लोकांना की आम्हाला एपिलेप्सी आहे म्हणजे आमच्या मुलांनाही एपिलेप्सी होणार आहे, किंवा आमच्या आई वडिलांना एपिलेप्सी नाही आहे मग आम्हाला एपिलेप्सी कशी आहे. सो फॉर द ऑडियन्स आय हॅव ऑलरेडी स्पोकन अबाउट दिस एन नंबर ऑफ टाइम्स. मी आधीही खूप माझ्या व्हिडिओ मध्ये म्हणाले आहे की फार एक रेअर कंडिशन ऑफ एपिलेप्सी आहे जे अनुवंशिक आहे, नाहीतर मॅक्सिमम एपिलेप्सी अनुवंशिक नाही आहे. ऑफकोर्स जर बाई गर्भवती असेल तर अशा गायनेकोलॉजिस्ट आणि न्यूरोलॉजिस्ट कडे जा जे एपिलेप्सी एक्सपर्ट आहेत, कारण तुमची औषधं बदलली जातील. सो ह्याच्यावरती पण तुम्ही काउन्सिलिंग देता का संवेदनामध्ये? कारण बऱ्याच हो, वेळेला अगदी बायकांना कळत नाही, तर त्याच तीच औषधं कंटिन्यू करतात आणि मग ऑब्विसली, कारण आपली औषधं फार वेगळी असतात आणि गर्भवती असताना ती वेगळी असतात. सो ह्याच्याबद्दल तुम्ही तिकडे काउन्सिलिंग करता? हो. कसं आहे की मी आता तू काउन्सिलिंगचा विषय काढला म्हणून सांगते की म्हणजे जर चान्स घ्यायचा असेल, मूल होऊ द्यायचं असेल, तर काउन्सिलिंगची जशी खूप गरज आहे, तसंच तुम्ही जेव्हा लग्न ठरवता तेव्हा सुद्धा तुम्हाला काउन्सिलिंगची खूप गरज असते असं माझं मत आहे. आणि आमच्या अनुभवातनही माहिती आहे. कारण कसं होतं की आपल्याला जे आई वडील सांगत असतात, आपण इंटरनेटवर मुलं मुली सगळं वाचत असतात, पण तरी सोनाराने कान टोचावेत असं जे आपण मराठीत म्हणतो, तर त्यामुळे तसं ते काउन्सिलरच्या तोंडून सगळ्या गोष्टी परत नीट ऐकणं गरजेचं असतं. आणि त्याच्यातही इथे कंट्रोल्ड एपिलेप्सी असलेला मुलगा आणि मुलगी आहे, म्हणून त्या दोघांनीही एकत्र यावं. शिवाय एक सेशन दोघांचेही आई वडील प्लीज, म्हणजे फुल दोन्ही फॅमिलीज मिळून सुद्धा एक सेशन व्हावं असं सुद्धा आम्ही सजेस्ट करतो. कारण आता म्हणजे छोट्या छोट्या गोष्टी असतात की म्हणजे मुलीला गोळ्या सुरू असतात, किंवा तर मग असं काही वेळा पूर्वी झालेलं आहे की सासूने एखाद्या मुलीला औषधं बंद करायला लावणं वगैरे. तर तसं म्हणजे पूर्वी जेव्हा आमच्या वधूवर मेळाव्याच्या आधीचं म्हणते मी, तर असं सुद्धा असतात की त्याच्यामुळे आम्ही सगळ्यांना सांगतो की जरी एपिलेप्सी असेल तरी सुद्धा दोघांनाही इंडिपेंडन्स देण्याची पण गरज आहे. त्यांना म्हणजे जरी जॉईंट फॅमिली असेल तरी त्यांचे निर्णय असोत किंवा त्यांच्या गोष्टी असोत काही, किंवा त्यांना त्यांची स्पेस देण्याची पण गरज आहे. कारण काही आई वडील कसं करतात की मुलांना इतकं पॅम्पर करून वाढवलेलं असतं की म्हणजे त्यांचे सगळे निर्णय, त्यांच्यात काही डिस्कशन चालू आहेत तरी स्वतः मध्ये नाक खुपसणं वगैरे, या सगळ्या टिपिकल पालकांना. पण आय थिंक हे म्हणजे एपिलेप्सीच्याच विषयी नाहीये, हे नॉर्मल लग्नांमध्ये पण ते होतात की किती लग्न त्याच्यामुळे की सासू सासरे स्वतःचं नाक खुपसत आहेत किंवा म्हणजे मुलीकडचे नाक खुपसत आहेत. हे म्हणजे एपिलेप्सी असो वा नसो, आय थिंक हा लग्नाचाच एक म्हणजे हा युनिव्हर्सल प्रॉब्लेम आहे. अगदी अगदी. फटाक से मैं हिंदी में आपको बता दूं कि वधुवर इनकी वधुवर संस्था भी संवेदना फाउंडेशन चलाती है,
तो यदि आपको प्रॉब्लम हो रही है कि आपको एपिलेप्सी है जिसकी वजह से आपको ना मिल रही हो, तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑब्वियसली संवेदना फाउंडेशन की वेबसाइट की लिंक में डालने वाली हूँ और आप डायरेक्टली उस वेबसाइट पे जा सकते हैं। नंबर मिलेगा आपको वेबसाइट में, सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिलेंगे। ये पूना में है, तो आप चाहे तो अभी तो कोविड की वजह से हम सब ज्यादा टेक्नोसेवी हो चुके हैं वैसे भी जो पहले नहीं थे, तो आप ऑनलाइन भी उनसे संपर्क कर सकते हैं, फोन कर सकते हैं। ये साइकोलॉजिकल काउंसलिंग भी करती हैं जिनको शादियां करनी है, तो आप ऐसे मत समझिए कि आपकी काउंसलिंग नहीं होगी। तो हाँ जी, आपकी काउंसलिंग होगी। और यदि आप चांस लेना चाहते हैं प्रेगनेंस मतलब रिप्रोडक्शन प्रेगनेंसी, या फिर आप चांस लेना चाहते हैं बेबी के लिए, तो उसकी भी काउंसलिंग की जाती है। क्योंकि अगर औरत को एपिलेप्सी है तो आपकी दवाइयां थोड़ी बदली जाएगी, उसकी वजह से दवाइयां पूरी की पूरी बंद नहीं की जाएगी, थोड़ी सी बदली जाएगी, तो उसकी काउंसलिंग भी संवेदना फाउंडेशन करती है। तो उनसे संपर्क कीजिए, उनके सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ और दे चुकी हूँ, तो आप वो प्लीज चेक कीजिए। मैं और एक पॉजिटिव पॉइंट इसमें बताऊंगी केतकी, हमारे यहाँ जो जो शादियां हुई है ना, तो जैसे मैंने बताया कि दोनों को कंट्रोल्ड एपिलेप्सी है, पर जैसे हमें मालूम है कि जब एपिलेप्सी ये सिचुएशन है तो कभी भी दौरा आ सकता है लाइफ में, जैसे हमने बात की। हाँ, तो मैं एक एग्जांपल दे दूंगी कि हमारे यहाँ एक शादी हुई, तो वो लड़का लड़की वो बहुत खुश है, अभी भी खुश है, उनको एक बच्ची है, अभी 5-6 साल की होगी। तो एक दिन क्या हुआ, वो लड़का जो है तो उसको नींद में बहुत बड़ा मिर्गी का दौरा आ गया, तो वो फैमिली से सबने उसको ले लेके एडमिट किया वगैरह वगैरह, और आफ्टर दैट ही इज ऑल राइट, बट इट कैन हैपन एज आई सेड। So later, when both of them came to meet me, she told me that I knew very well what to do and what not to do. I took care of him and I was sitting with him all the time. And both of them told me, because of that seizure, both of them have come so close that they said that we can understand each other, and we have promised each other that even if we get a seizure anytime in life, we will take care of each other. So I felt so nice that it's so nice to get married through this marriage bureau. और 29 successful marriages ये marriage bureau अभी तक कर चुके हैं, and obviously every year they have this meet wherein you can meet other people who have epilepsy and it's not as if आपको एपिलेप्सी है तो आपको किसी नॉन एपिलेप्सी पर्सन से ही शादी करनी जरूरी है, ऐसे कुछ नहीं होता। There have been successful marriages who have epilepsy, जैसे कि इन्होंने अभी बताया। Now, Samvedana Foundation has started a new thing as well, which is distributing as like free medications to people who cannot afford medicines. अगर आप देखा जाए तो नॉर्मली महीने का अराउंड ऑन एन एवरेज 1,000 रुपया लगता है, 500 से 1,000 रुपए फॉर medicines. सो जर तुम्ही कैलक्युलेट केले तर 12,000 वार्षिक आपले औषधांवरती जातात मिनिमम, MRI म्हणा EEG म्हणा तो तर वेगळा खर्च असतो। तर तुम्हाला ही आयडिया का आली की आधी तर तुम्ही सपोर्ट मीट सुरू केली, सपोर्ट मीट नंतर मॅरेज ब्युरोची आयडिया डोक्यात आली, मॅरेज ब्युरो नंतर आता तुम्ही रिसेंटली मेडिसिन डिस्ट्रीब्युशन पण सुरू केलेलं आहे की ज्यांना मेडिसिन दे ज्यांना नाही हे करता येत, पैसे तेवढे त्यांच्याकडे नाही येत, त्यांच्यासाठी तुम्ही मेडिसिन देता, ही आयडिया कुठून आली? ओके केतकी, हमारा जैसा काउंसलिंग सेंटर था तो वहाँ बहुत लोग आते थे, और सिर्फ सिटी से ही नहीं तो रूरल एरिया से भी बहुत आते थे, और वो इसकी वजह से हमने बहुत एक्सपीरियंसेस लिए। तो एक दिन हमारे यहाँ एक रूरल एरिया से एक आदमी आया था, वैसे बहुत गरीब लग रहा था, हम देख के भी जैसे समझ सकते हैं,
तो वैसा बहुत गरीब लग रहा था, और उन्होंने बताया कि उन्हें ट्विन बॉयज है एंड बोथ ऑफ देम आर 18 ईयर्स ओल्ड। तो उन्होंने बताया कि वो जो ट्विन्स है वो दोनों को भी मिर्गी के दौरे आते हैं, पर वो उसमें से एक को ही दवाइयाँ देते हैं। तो ये सुन के मुझे बहुत बुरा लगा, सिर्फ मुझे ही नहीं तो बाकी भी मेरे सब कलीग्स को, हमें सबको बहुत बुरा लगा कि ये आदमी को 2 बच्चे हैं, दोनों को भी एपिलेप्सी है, बट ही ट्रीटिंग ओनली वन ऑफ देम एंड ही सेड द रीजन दैट ही कैनॉट अफोर्ड। ही ऑल्सो सेड दैट हमारा खेती का काम है तो एक थोड़ा नॉर्मल है और एक थोड़ा सा मतिमंद, जो बोलते हैं हम आईक्यू कम है वैसा है, तो जो नॉर्मल है उसको मैं हम ट्रीटमेंट देते हैं, तो दूसरा दूसरा तो घर में ही बैठता है तो उसे क्या ट्रीटमेंट देनी है। तो ये सब सुन के हमें बहुत बुरा लगा, मीन्स ऐसे रात को भी नींद खुल जाएगी और ऐसे ऐसे याद आता था कि अरे ऐसे भी लोग हैं। और हमें ये रियलाइज हुआ कि दिस इज रियल इंडिया, हम जो बाकी लाइफ जीते हैं तो वो बहुत ऐसे ऊपरी ऊपरी का लगता है, और ये रियल इंडिया जो रहती है वो ये है, ऐसा मुझे लगता है। सो दैट वाज द टर्निंग पॉइंट एंड व्हेन आई एंड माय कलीग्स वी स्टार्टेड डिस्कसिंग दैट वी हैव टू डू समथिंग फॉर दिस, एंड देन वी रियलाइज दैट देयर आर सो मेनी पीपल लाइक दिस दैट हु आर नॉट ट्रीटिंग देयर चिल्ड्रन बिकॉज दे डू नॉट हैव मनी, बिकॉज दे डू नॉट हैव इनफ मनी। बिकॉज लाइक इफ वी थिंक आवर मेड सर्वेंट्स, इफ आवर वॉचमैन और जो गाड़ी धोने को आता है, जो कचरा वाला होता है, ऐसे जो बहुत लोग रहते हैं कि सो मेनी सब्जी पीपल वाला, ये जो लोग रहते हैं दे कैन नॉट अफोर्ड फॉर द मेडिसिन। और एक्चुअली आपने पहले जो बताया कि महीने को 1,000, तो आप आज तक आजकल तो मेडिसिन का यह इतना बढ़ गया है कि महीने को 2,000-3,000 भी एक्सपेंसेस होता है, आजकल तो यस बढ़ने ही लगा है ये चीजें। तो उसी उसी वक्त हम सोच रहे थे कि हम क्या कर सकेंगे, तो हमने ऐसा डिसाइड किया कि आजकल क्या हुआ है कि मेरे बचपन में जैसे एक दो ही टैबलेट थी, पर आजकल बहुत बढ़ गई है एपिलेप्सी की टैबलेट। तो यदि हम टैबलेट बाय करके उनको देने लगेंगे तो वो बहुत तकलीफ हो जाएंगी, क्योंकि किसको कौन सा डोज है, कौन से कंपनी की मेडिसिन उसके डॉक्टर ने बताई है, ये भी सब डिफरेंट होता है। तो इसीलिए हमने ऐसा शुरू किया कि हम वो जो एपिलेप्सी वॉरियर्स रहते हैं उनको हम बताते हैं कि आप मेडिसिन खरीदो। पहले उससे भी पहले हम उनका काउंसलिंग सेशन लेते हैं कि उनको सच्ची में जरूरत है या नहीं हेल्प की, ये भी हम देखते हैं। दैट वाज गोइंग टू बी माय नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि क्या होता है बहुत सारे लोग ना अनफॉर्चुनेटली, मतलब अभी जैसे अच्छे लोग होते हैं वैसे बुरे लोग भी होते हैं, कोई कोई उसके डिसएडवांटेज भी ले सकता है, लाइक गैर फायदा जला मंटो कि एक्चुअली दे कैन अफोर्ड इट, लाइक देर आर सो मेनी पीपल, इवन इफ वी थिंक दैट दे आर बिकॉज दे आर सेलिंग वेजिटेबल्स दैट मीन्स दे डोंट हैव मनी, बट दे हैव फ्लैट whereas we stay in a rented apartment, so like you know it's not as if they are poor, they can buy it, so how do you evaluate, आपको ये आप कैसे ये evaluation करते हैं कि ये सच्चा आदमी है कि जिनको सच्ची में जरूरत है, ये evaluation कैसे होता है? पहले तो काउंसलिंग सेशन इम्पोर्टेंट है, और सिर्फ काउंसलिंग नहीं, तो भाई वो कैसे आ रहे हैं, उनका अपीयरेंस कैसा है, तो ये सब चीजें रहती है। जैसा हमारा निवारा का हमारा सेंटर है, तो कभी कभी एक एसयूवी पार्किंग के यहाँ जाके हम देखते हैं और उससे उतरते हुए देखते हैं, या कैसे आते हैं ये भी इम्पोर्टेंट रहता है। और वो जब आते हैं तो उनके हाथ में कभी कभी स्मार्टफोन है, दो दो स्मार्टफोन है, कई लोगों को ऐसे 4 अंगठियां पहनी हुई थी कि, और कधी कधी काही बायकांचे असे 4 ठिकाणी कान टोचले असतात, किंवा खूप सोन्याचे दागिने, बांगड्या बिंगड्या घातल्या असतात, किंवा अगदी मॅचिंग पर्स, ब्लाउज, चपला बिपला सगळं मॅचिंग असं हे पण असतं। सांगू नका, नाहीतर मग लोक हाँ त्याप्रमाणे ड्रेस अप होतील आता. हाँ सो बट आणि सो काउन्सिलिंग यू सेशन, हाँ मेन या कंटिन्यू सॉरी. हाँ आणि काउन्सिलिंग सेशन घेतो त्याच्यातही आपण बोलताना सुद्धा कळतं की माणसाला खरंच गरज आहे का नाही, ते सगळ्यात महत्वाचं आहे। आणि मग ते उत्पन्नाचा दाखला वगैरे सगळ्या गोष्टी देतात, म्हणजे खरी माणसं असतात त्यांच्या इवन डोळ्यात पाणी सुद्धा येतं, इतके ते गरिबी इतकी त्यांची हालाखीत चालली असते की आता, आणि त्यांना एवढं वाईट वाटत असतं आपण आपल्या मुलासाठी औषधं नाही घेऊ शकत,
ते खरी गोष्ट आम्हाला त्यांच्या डोळ्यातनं कळते, बाकीच्या गोष्टी बरोबरच्या आहेत, पण खरी गोष्ट आपल्याला त्या माणसाशी बोलताना कुठल्याही माणसाच्या डोळ्यात बघितलं की आपल्याला एक कळतं खरी गोष्ट, तसं एक कळतं. आणि मग त्या इतर गोष्टी, ते फॉर्म्स आम्ही देतो ते भरून देतात किंवा त्यांची कागदपत्र देतात वगैरे, ते सगळं कित्येक गोष्ट. हा, बँक डिटेल्स किंवा मॉनिटरी इव्हॅल्युएशन केलं जातं की लाईक हो बाबांनो खरंच तुम्ही दाखला द्या की तुमच्या ह्याच्याने अफोर्ड केलं जात नाहीये म्हणून. हो, आणि अशी सुद्धा गरीबी आहे की ज्यांचे बँक अकाउंट सुद्धा नसतात ते या मदतीसाठी बँक अकाउंट ओपन करतात, असे सुद्धा असतात. सो विच इज अ गुड थिंग ऍक्च्युली. आपले प्राईम मिनिस्टर म्हणतात की प्रत्येकाने बँक अकाउंट ओपन करा, सो इनडिरेक्टली ही एक मस्त मदत होती आहे, प्रत्येकाला एक बँक अकाउंट ओपन करता येते. नाही, मोस्टली आजकाल प्राईम मिनिस्टर मुळेच आजकाल बरेच जण म्हणतात की ते पंतप्रधानांनी सांगितलं म्हणून आम्ही ओपन केलंय पण आम्ही काही युज नाही करत, असं सुद्धा असतात. त्याच्यामुळे हो अगदी. आणि मग आजकाल आम्ही काय करतो की आता आम्ही त्यांचं हे सगळं बघितल्यावर ते डॉक्टर कडे जाऊन येतात आणि त्यांचं रिसेंट प्रिस्क्रिप्शन असतं त्याच्यानुसार ते औषधं आणतात. मग ती औषधं, ती बिल हे सगळं बघून आम्ही त्यांना त्याचा चेक देतो त्या अमाऊंटचा. पण अर्थातच मी हे पण सांगितलं, हा रिएम्बर्स करतो. कारण होतं काय की जैसे मैंने बताया की आजकल भी एपिलेप्सी की दवाइयां की भी ये बढ़ जाती है, एक्सपेंसेस बढ़ते हैं. और कई लोगों को बहुत सीवियर एपिलेप्सी जो रहती है उनके ज्यादा मेडिसिन रहते हैं और कई लोगों को एक ही मेडिसिन शुरू रहता है, तो ऐसे डिफरेंस भी होता है. तो हम क्या करते हैं कि हमारा, हमने एक बजट रखा है, एक राउंड फिगर रखी है, तो यहाँ तक हम हेल्प करेंगे, इससे ज्यादा हो तो हम हेल्प नहीं कर सकेंगे. क्योंकि कई लोग, इफ समवन वुड टेल दैट आई हैव स्पेंट 10,000 फॉर वन मंथ देन वी कैनॉट हेल्प, क्योंकि हमें बहुत लोगों को मदद करना है. हाँ करेक्ट, लाइक देयर हैज टू बी अ डिमार्केशन बिकॉज़ यू कैनॉट हेल्प एवरी सिंगल पर्सन और यू कैनॉट हेल्प एवरीवन, यू कैन हेल्प एज मच एज पॉसिबल. Unfortunately, matlab everyone, whichever NGO it is, whoever it is who's helping out there, hum ye chahte hain ki hum sabki madad kar paaye, par ye possible nahi hota. Kyunki kahin pe hum bhi ek insaan hain, hame bhi jeena hai, khud mar ke dusron ki madad nahi ki jati. To ye main ye bataungi ki ye hum kaise kar sakte hain, kyunki pehle to hum thode hi logon ko madad karte the. पर जैसे मैं फेसबुक पे हमेशा लिखती हूँ या न्यूज़पेपर में लिखती हूँ, तो वो सब पढ़ के अभी हमें बजाज कंपनी ने ये मेडिसिन प्रोजेक्ट के लिए हेल्प करना शुरू किया है, और बिकॉज ऑफ दैट करंटली वी आर हेल्पिंग 150 पीपल विद एपिलेप्सी, नॉट ओनली फॉर देयर मेडिसिन बट फॉर देयर MRI, और इफ समवन इज इन ICU तो पार्टली हेल्प फॉर ICU. तो ये सब मदद आजकल हम ये बजाज CSR के हेल्प की तरफ से हम कर सक रहे हैं. सो थैंक यू सो मच बजाज CSR. एंड वन मोर गुड न्यूज इज दैट दिस ईयर पहले एपिलेप्सी या फिर मेंटल डिसऑर्डर्स लाइक बाइपोलैरिटी या डिप्रेशन ये इंश्योरेंस के अंडर नहीं आते थे, तो कुछ इंश्योरेंस नहीं मिलता था अगर आपको एपिलेप्सी है. इस साल डिक्लेयर किया गया है कि अभी से ये सारी चीजें इंश्योरेंस के मेडिकल क्लेम आप कर सकते हैं. ऑब्वियसली दे आर स्टिल वर्किंग ऑन इट, सो आप अगर कल को जाएंगे तो कल से आपको इंश्योरेंस नहीं मिलने वाला क्योंकि अभी भी उनका काम चालू है. तो आई थिंक एक साल, वन ईयर डाउन द लाइन, आई थिंक वी कैन हैव अ मेडिक्लेम लाइक अ perfect mediclaim for epilepsy as well. So this is a good news and it's a small win for all of us, I think. मैं और एक बताऊंगी कि बहुत लोगों को मालूम नहीं रहता है, इसीलिए यहाँ बता रही हूँ कि यदि आपके बच्चे को एपिलेप्सी है और कभी कभी स्टडी करना भी ऐसे जड़ जाता ना, म्हणजे ADHD. तो अनेक लोकांना हे माहिती नसतं की जर त्यांचा मुलगा SSC बोर्डातनं 10th करत असेल तर त्यांना एक सब्जेक्ट स्किप करता येतो जर एपिलेप्सी असेल आणि तसं डॉक्टरांनी सर्टिफिकेट दिलेलं असेल. मी मुद्दाम हे सांगते कारण अनेक लोकांना माहिती नसतं, तर त्यामुळे आपण SSC बोर्डात जाऊन ते फॉर्म. हा, हे मलाही माहिती, पण हे कधी डिक्लेअर झालं?
ना हे पूर्वी पास ना एक्चुअली हाँ ओके हे हाँ मलाही नव्हतं माहिती ऍक्च्युअली, कारण हाँ मलाही अभ्यास करता येईल ना. मी सो 10वी झाले तेव्हा मलाही नव्हतं माहिती. सो बट दिस इज एन अमेझिंग न्यूज. अगर ये आपके न्यूरोलॉजिस्ट ने लेटर लिखा है, अगर आप एसएससी बोर्ड बोर्ड से आपका बच्चा अगर 10th दे रहा है और यदि उनको एपिलेप्सी है और आपके न्यूरोलॉजिस्ट ने ये अगर लेटर लिख के दिया कि हाँ जी इस बच्चे को एपिलेप्सी है, तो आप एक सब्जेक्ट स्किप कर सकते हैं. तो आपके 6 सब्जेक्ट के जगह आप सिर्फ 5 सब्जेक्ट का पेपर लिख सकते हैं. लेकिन यस इज इट लाइक एवरी अदर डिसेबिलिटीज एक्ट के अंदर एपिलेप्सी नहीं आता हाँ अभी नहीं टिल आता है. येट, अभी नहीं आता. तो हाफ एन आवर हमें एक्स्ट्रा नहीं मिलता अनफॉर्चुनेटली. So what are your views regarding that? But no, actually we'll get into that later on. This is not the right platform to get into it. We'll talk about it later. So right now you are, you know, Samvedana Foundation is helping more than 100 people thanks to Bajaj, because Bajaj CSR is funding them and helping them out. So यदि आप सच्ची में, अगर सच्ची केस है आपकी कि आप सच्ची में दवाइयां नहीं ले पा रहे हैं क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है, तो संवेदना फाउंडेशन से जाके जरूर मिले. आपने झूठा झूठ बोलने की कोशिश की तो आप पकड़े जाओगे, ये समझ लीजिए. क्योंकि मैं और एक चीज बताऊंगी कि आई एम आल्सो थैंकफुल टू द इंडिविजुअल डोनर्स, क्योंकि ये सब मेडिसिन हेल्प के लिए बजाज से हेल्प है, पर बाकी भी हम जो हेल्प कर रहे हैं तो वो सब काम चलने के लिए इंडिविजुअल डोनर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. अभी हमारी जगह है या हमारे इतने सारे लोग हैं, बाकी है मैरिज ब्यूरो का काम है, तो इंडिविजुअल डोनेशन से ही ये सब चल रहा है. सो आई एम थैंकफुल टू ऑल ऑफ देम टू. ईच एंड एवरी पर्सन, सबसे छोटा या बड़ा डोनेशन नहीं होता, भले वो 500 रुपए हो या 5 लाख रुपए हो, एवरी सिंगल पैसा काउंट. जैसे एवरी वोट काउंट कहा जाता है, वैसे एक एक पैसा काउंट किया जाता है और वो मदद पैसा है. तो डोंट थिंक कि हम अगर डोनेशन देने जा रहे हैं तो हमारा हमारे पास 500 रुपए ही है तो हमारे 500 रुपए का क्या होगा, तो ऐसे नहीं होता. आपके 500 रुपए में किसी एक बंदे का तो मेडिसिन, एक हफ्ते का तो मेडिसिन आ ही जाएगा. तो आप ऐसे मत मैं एक एग्जांपल दे दूंगी कि हमारी जब संवेदना फाउंडेशन के मीटिंग शुरू हुए जब 2004 में, तो हमारे पुणे में कर्नाटक हाई स्कूल में मीटिंग्स होते थे, तो वहाँ एक वहाँ का सिपाही था, वो ऐसा वहाँ झाड़ू मारता था हमारे मीटिंग से पहले और आफ्टर. सो वो ऐसे देखता था, हमारा मीटिंग भी सुनता था. तो एक दिन उन्होंने हमें 100 रुपए की नोट दे दी और उन्होंने बताया कि मैडम आप ये बहुत अच्छा काम कर रहे हो, इसीलिए ये मेरी तरफ से आपके आपके लिए डोनेशन है. तो मुझे बहुत अच्छा लगा, मेरे आंखों में पानी आ गया कि ये एक यहाँ का सिपाही है, उसको कितनी सैलरी होगी आई डोंट नो, बट ही इज ट्राइंग टू डोनेट अस 100 रुपीज फ्रॉम हिज पॉकेट. सो दैट वॉज लाइक अ लैक ऑफ रुपीज फॉर अस. ये इसकी जो वैल्यू रहती है ना वो बहुत होती है, ऐसा मुझे लगता है. एक्चुअली वो वैल्यू ज्यादा होती है इवन आई स्टार्टेड. ओके नो, बिकॉज कोई भी पैसा कम नहीं होता. और यदि अगर आपके पास पैसे भी नहीं है देने के लिए, तो आप वॉलंटियर भी हो सकते हैं. यस एब्सोल्युटली. बहुत ऐसे ये होता है कि मैन पावर कम पड़ जाती है, माणस नसतात काम करायला, तुमच्याकडे पैसे नाही आहेत ठीक आहे, पण माणूस बळ याची पण प्रचंड गरज असते. साध्या साध्या गोष्टी असतात की खुर्च्या ठेवणं, ह्याच्यासाठीही माणसं लागतात. जर तुमच्याकडे पैसे नसतील तर तुम्ही व्हॉलंटियर म्हणूनही, कुठलाही एनजीओ असो, संवेदना आहे पुण्याचा, कुठलाही एनजीओ असो, तुम्ही तिकडे जाऊनही व्हॉलंटिअरिंग करू शकता. असं नाही आहे की तुम्हाला पैसेच दिले पाहिजेत. सो some few words regarding this volunteering
I get many very funny experience regarding this, because since I'm doing this work for last 15-16 years, so I get many phone calls, like people say, hello, I want to do social work. How can I do? So ये हो जाता है कि वैसे भी हम बताते हैं कि ठीक है आ जाओ मीटिंग को एक दिन, ठीक है आ जाओ हमारे काउंसलिंग सेंटर को, पर वो बोलते नहीं नहीं वैसा नहीं, हमें सोशल वर्क करना है, जो पेज 3 में फोटो आता है वैसा. तो मैंने बोला नहीं हमारा तो वैसा नहीं है सोशल वर्क. ऐसा भी बहुत बार होता है. और जैसे आपने बताया वो भी हम उनको कहते हैं कि ठीक है तो हमारी मीटिंग रहती है उससे पहले हम या 50 फोन कॉल्स करते हैं तो आप उसमें से 10 फोन कॉल करो. तो बोलते नहीं नहीं वैसा नहीं, हमें सोशल वर्क करना है, ये नहीं. तो लोगों के मन में सोशल वर्क की इमेज बहुत अलग रहती है कि क्या हम स्लम एरिया में जाके किसी को बच्चे के ऐसे ये कर रहे हैं, फोटो खींच रहे हैं, ऐसा कुछ तो सोशल वर्क रहेगा शायद. हाँ, पर सोशल वर्क के डेफिनेशन आप जब करने लगते हैं तब भी आप समझ जाती है. इफ यू वांट टू नो द रियल इंडिया यू शुड कम ऑन द ग्राउंड. यस. या सो मेनी पीपल एक्चुअली दिस इज अ वेरी आई हैव एक्सपीरियंस दिस एज वेल कि बरेच जण मला इंस्टाग्राम वरती किंवा ह्याच्यावरती मेसेज पाठवतात की आम्हाला तुमच्यासारखं काहीतरी सोशल वर्क करायचंय. नाउ मेनी पीपल थिंक नाउ सोशल वर्क इज नॉट only actually about something you can spread awareness and that is social work as well, but it's a different part of a social work. So because you know ki like you know how much problem I'm facing when it comes to opening my NGO. Yes. So jasa tumhi mhanala tasa ki amhala kaitri karayche, amhala kaitri samajasathi karayche, mhantla amhala epilepsy sathi kaitri karayche. अरे मी हाच प्रश्न विचारते तुम्हाला एपिलेप्सी म्हणजे काय हे माहिती आहे का आधी? नाही, पण आम्हाला तुमच्यासारखं काहीतरी करायचंय. सो मी नेहमी लोकांना हेच म्हणते की तुम्हाला जे काही करायचंय ते त्या क्षेत्राबद्दल आधी ज्ञान तरी थोडं का होईना, नखा एवढं तरी ज्ञान मिळवा, समजून घ्या की आपण एक्झॅक्टली काय करतोय आणि त्याच्यानंतर ते कार्य करायला घ्या. पण हे पण हे लोकांना पटतच नाही. यशोदा तुम्ही की मी याच्यात एक ऍड करीन की मी लोकांना असं म्हणते की तुम्हाला जर सोशल वर्क करायचं आहे ना तर तुम्ही तुमच्या कामवाली बाई, कचरावाली बाई किंवा ड्रायव्हर वगैरे असेल तर या सगळ्यांशी 10-10 मिनिटं बोला आणि त्यांना असं विचारा की तुम्हाला एपिलेप्सी म्हणजे काय माहितीये का. मग त्यांना एपिलेप्सी शब्द माहित नसला तर त्यांना विचारा की मग फीट येणं, मिरगी काय दौरे वगैरे हे शब्द वापरा. त्याच्या त्याविषयी कामवाली बाई, कचरावाली बाई वगैरे यांच्याशी डिस्कस करा आणि त्यांना असं विचारा की तुमच्या घरात किंवा तुमच्या वस्तीत कोणाला फिट्स येतात का. आणि मग समजा येत असतील तर मग त्यांना तुम्ही हेल्प करा. तुम्ही गुगलवर सर्च करा की तिथे जवळ न्यूरोलॉजिस्ट कोण आहेत तर त्यांच्याकडे त्यांना जायला सांगा. त्यांना उलट तुम्ही आमच्या संवेदनाचा पण हे द्या की निवाराला येऊन जायला सांगा. हे खूप मोठं सोशल वर्क आहे. त्यामुळे मी लोकांना सांगते की तुमची कामवाली बाई, कचरावाली बाई, ड्रायव्हर आणि वॉचमन वगैरे यांच्याशी बोला एपिलेप्सी विषयी, ते मोठं सोशल वर्क आहे. नाही, ऍक्च्युली माझ्याकडे जे बरेच लोक येतात ना त्यांना स्वतःलाच एपिलेप्सी म्हणजे काय हे माहिती नसतं, त्यामुळे मलाच त्यांना आधी व्हिडिओज पाठवावे लागतात की म्हटलं आधी तुम्ही शिका, दुसऱ्यांना शिकवायच्या आधी तुम्ही तर शिका. विच गेट्स मी टू अ पॉइंट की वयाच्या 48व्या वर्षी तुम्ही शिक्षण पुन्हा अकादमी शिक्षण कंटिन्यू करताय ऍट द एज ऑफ 48. सो यशोदा इज अगेन ब्रेकिंग येट अनदर बॅरियर एज यू से, बिकॉज पीपल हॅव दिस नोशन इन देअर हेड्स दॅट एक सर्टन एज के बाद हम सीख नहीं सकते, अकादमी कोई सीख हम सीख नहीं सकते क्योंकि हमारा हो चुका है. बट आप सीख रही है, आप वापस यूनिवर्सिटी जा रही है. सो व्हाट इज इट दैट यू आर लर्निंग एंड व्हाट इज इट दैट यू आर डूइंग? केतकी, मुझे लगता है कि हर एक आदमी ने, हर एक पर्सन ने, हम जब सीखते रहते हैं ना कुछ चीजें तो हमारा ब्रेन अच्छा तरह से फ्रेश रहता है, ऐसा मुझे हमेशा लगता है. अभी आई विल गिव यू माय फादर्स एग्जांपल. ही 76 इयर्स ओल्ड बट ही ऑलवेज हैड दैट कुतूहल इन हिज माइंड. ही लाइक्स टू लर्न द न्यू थिंग्स लाइक न्यू ओरिगामी, न्यू थिंग, न्यू दिस, न्यू दैट. सो आई फील वेरी गुड दैट ही लाइक्स टू लर्न. हाँ,
और ऐसे भी हम जब हमारी अज्जी या कुछ तो देखते हैं कि जिनको अभी भी कुछ सीखना की एक मन करता है, तो उनका मन हमेशा फ्रेश लगता है हमें, क्योंकि हमारे उनके ब्रेन को वे फ्रेश रखते हैं। इसीलिए मुझे भी वैसा लगता है। बेसिकली ये मैंने क्यों शुरू किया, क्योंकि मैंने जब आफ्टर 10th आई वेंट टू अभिनव कॉलेज एंड आई कंप्लीटेड कमर्शियल आर्ट। आई वाज एन आर्टिस्ट, तो मैंने पहले कमर्शियल आर्ट किया था। और पर मैं ये जब संवेदना का काम करने लगी तो मुझे ऐसा लगा कि नहीं नहीं मुझे साइकोलॉजी का एजुकेशन ज्यादा जरूरत है। तो आई कुड हैव डन डायरेक्टली एमए, बट आई डिसाइडेड टू डू बीए फर्स्ट, क्योंकि मुझे साइकोलॉजी बेसिक्स से सीखना था। तो पहले मैंने बीए कंप्लीट किया, बीए इन न्यूरो साइकोलॉजी साइकोलॉजी एंड काउंसलिंग। हाँ, और उससे बाद अभी लास्ट ईयर मैंने एमए इन क्लिनिकल साइकोलॉजी कंप्लीट किया। उससे भी मैंने एपिलेप्सी टॉपिक लेके रिसर्च किया, उसमें स्पेशलाइजेशन किया। और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि अभी भी कुछ तो हम सीख रहे हैं, कुछ नया नया चीजें आ रही है। तो इससे बाद भी मुझे बहुत कुछ सीखना है। इवन आई हैव कंप्लीटेड माई डिप्लोमा इन एपिलेप्सी केयर फ्रॉम बैंगलोर यूनिवर्सिटी फ्यू ईयर्स बैक। सो ये मुझे बहुत फ्रेश रखता है, इसलिए मैं सीखती हूँ। और मेरा मन हमेशा ऐसे आनंद ही रहता है कि अरे सीखने से कितना आनंद मिलता है मन को। नई चीजें हम सीखते हैं तो दैट रिफ्लेक्ट्स इन योर एवरीडे लाइफ, लाइक आई फील। इट इज लाइक अ फिटनेस व्हाट एवर द एंडोर्फिन्स आर रिलीज्ड एंड योर माइंड इज एक्टिव इफ यू कीप लर्निंग वन शुड ऑलवेज बी अ स्टूडेंट टिल दे डाई एज दे से सो यस अभी अभी आप खुद भी काउंसलर हो चुकी है तो यस आप खुद भी काउंसलिंग करती है लेकिन इससे पहले जब आपके पास काउंसलर्स थे तो ये काउंसलर्स वो प्रोफेशनल काउंसलर्स लाइक व्हेन यू स्टार्टेड द काउंसलिंग जब आपने काउंसलिंग ये शुरू किया नहीं, अपने हमारे आप हमारे कभी भी प्रोफेशनल काउंसलिंग नहीं थे। ओके बट हाँ, क्योंकि हमने आपके ही मैं और मेरे कलीग्स हम ही काउंसलिंग करते थे, क्योंकि हमने डॉक्टर आनंद नाडकर्णी से बेसिक एजुकेशन लिया था। उससे भी ज्यादा हम हमारे खुद के एक्सपीरियंस से ज्यादा ये काउंसलिंग करते थे। तो इसीलिए वो एक्सपीरियंस हमें आ गया था। तो हमारे यहाँ प्रोफेशनल काउंसलर कभी नहीं थे। तो मैंने डॉक्टर आनंद नाडकर्णी के बारे में ऑलरेडी मनस्विनी रविंद्र के वीडियो में बात की है कि ही इज वन ऑफ द लीडिंग साइकाइट्रिस्ट इन इंडिया जिनका आईपीएच द फर्स्ट एक्चुअली ओपनली इंडियन साइकाइट्रिक साइकोलॉजिकल हेल्थ के बारे में बात करने वाला नॉट ओनली एन ऑर्गेनाइजेशन बट एन एक्चुअल सेंटर शुरू हो चुका था उन्होंने आपको ट्रेन किया मतलब जो भी काउंसलर्स यस थे उनको पहले ट्रेन किया डॉक्टर ने खुद मतलब डॉक्टर यस नाडकर्णी ने खुद आपको ट्रेन किया सो यू वर इन यस गुड हैंड्स यस गुड सो यू वर इन गुड हैंड्स सक्सेसफुल फाउंडेशन व्हाट इज इट दैट संवेदना इज प्लानिंग ऑन डूइंग नेक्स्ट ओके, इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन केतकी। बिकॉज एक्चुअली वन प्रोजेक्ट वी स्टार्टेड इन मार्च 2020, बट एट द सेम पॉइंट द कोरोना थिंग स्टार्टेड। करोना सो आफ्टर दैट वी कुडंट इंक्रीज दैट। सो वी हैव टू स्टार्ट दैट प्रोजेक्ट अगेन, एंड दैट वॉज जॉब प्लेसमेंट फॉर द पीपल विथ एपिलेप्सी। ये क्या होता है कि सिर्फ एपिलेप्सी के वजह से जॉब नहीं मिलता है, ऐसा नहीं होता है। ये आपके मन में कॉन्फिडेंस कितना है, आप खुद को कैसे प्रेजेंट करते हैं, और इससे भी डिपेंड है कि इंटरव्यू में आपको सिलेक्ट करेंगे या नहीं। करेक्ट हाँ, क्योंकि कंट्रोल्ड एपिलेप्सी रहता है पर बहुत इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स रहता है। ऐसा भी बहुत लोगों के बारे में होता है, क्योंकि बचपन से ही उनके घर में वैसे ही एनवायरमेंट रहता है। हमारे मन में करेक्ट अभी वो है। एक्चुअली इन द बिगिनिंग ऑफ मार्च वी हैड 3 डेज वर्कशॉप फॉर दोज पीपल दैट हु आर ऑफ जो जॉब देख रहे हैं, एजुकेशन हुआ है। और एजुकेशन भी डिफरेंट डिफरेंट लेवल का रहता है, क्योंकि कई लोगों का आईक्यू थोड़ा कम हो सकता है, बट दे आर फाइन टू वर्क अदर वर्क।
एपिलेप्सी हो या नहीं हो, सबका अलग अलग ही होता है आईक्यू. सो होता ही है. हाँ एग्जैक्टली, मतलब नॉर्मली भी हरेक का आईक्यू अलग अलग ही होता है, तो हरेक को वैसा ही जॉब नहीं मिलेगा इनवेरिएबली. हाँ, तो ये एक्चुअली नॉर्मल लोगों को मिलिए भी सूटेबल होता है, वैसा ही हम करते हैं टू बिल्ड अप द कॉन्फिडेंस. और आजकल ये भी होता है कि हर एक का जो फील्ड रहता है तो वो सिर्फ वही ऐसे ये फोकस करके वही ज्ञान लेके रहते हैं, पर हम ऐसे बोलते हैं कि हमें वर्सेटाइल होना चाहिए कि ऑल ऑन हमारे आजू बाजू क्या चल रहा है उसकी भी हमें इंफॉर्मेशन चाहिए, उसकी भी आस्था चाहिए. ये मैं क्यों बता रही हूँ, क्योंकि जब हमें एक स्थिति रहती है, जब हमारे घर में एपिलेप्सी स्थिति है, तो बाकी की स्थिति के बारे में हमें मालूम ही नहीं रहता है. वो बहुत लोगों को बाकी की स्थिति को वो गलत से ट्रीट करते हैं, रिएक्ट करते हैं. यदि किसको विटिलिगो हो तो कुछ भी बाकी कुछ हो, ट्यूबरकुलोसिस भी हो गया है, कुछ हो गया, तो बाकी भी स्थितियों को आप जान के आप आपके एपिलेप्सी को ज्यादा अच्छी तरह से प्रेजेंट कर सकते हैं, ऐसा मुझे लगता है. क्योंकि हम सर सिर्फ एपिलेप्सी एपिलेप्सी करते रहेंगे तो वो नहीं होना चाहिए, हम बाकी भी डिसऑर्डर्स बाकी भी स्थितियों को समझना चाहिए. तो ये भी हम ये जॉब प्लेसमेंट वाले जो रहते हैं ना, तो उन तो ऑल करना सर्वांगीण विकास अपन जे म्हणतो तर तसं झालं पाहिजे असं आपल्याला वाटतं. म्हणजे एक चांगलं माणूस म्हणून होणं, मग आपण चांगला जॉब करू शकतो. No, you have to be a better human being to do anything in life. Unless and until you're not a good human being yourself, you cannot do anything in life. You will just, you won't even be happy from within. You won't find that peace within yourself. So regarding that job placement, we are going to have a chat and a collaboration, because we will do that, not right now. Maybe when I stop recording, we'll have that chat. So, my second last question to you was कि ये संवेदना नाम कहाँ से आया दिमाग में? Why संवेदना? It's a very good question, Ketki. Ketki, जैसे अभी आपने कहा कि हमें अंदर से भी बदलना चाहिए वगैरह वगैरह, तो वो मुझे बहुत पहले से पसंद है. बचपन से मुझे मेडिटेशन काइंड ऑफ थिंग ये बहुत पसंद है. मैं किसी एक स्पेसिफिक गॉड और धर्म ये फॉलो नहीं कर रही हूँ. मैं मेडिटेशन के बारे में बात कर रही हूँ. स्पिरिचुअलिटी, तो बिकॉज मेनी पीपल फॉर द ऑडियंस, स्पिरिचुअलिटी यानी धार्मिक नसतं काही, इट इज अ कम्प्लीटली डिफरंट एंटिटी. स्पिरिच्युअलिटी अँड रिलिजन आर टू डिफरंट थिंग्स, डू नॉट कन्फ्यूज देम टुगेदर. म्हणजे तुम्हाला तुमचं मन समजून घेणं हे अधिक महत्वाचं आहे असं मला खूप आधीपासून वाटत होत. तर मी विपश्यना करायला लागले. मी इतरही भरपूर पुस्तकं वाचते, पण आमच्या लग्नाच्याही आधी म्हणजे 95 साली मला पराग जेव्हा भेटला, जेव्हा परागच्या माझी भेट झाली, तर तेव्हा मला त्याच्यात असं पराग मध्ये जाणवलं की आधी आम्ही बोलायचो त्याच्यापेक्षा त्याच्यात खूप फरक पडला होता, की खूप असं पॉझिटिव्ह त्याच्यात पॉझिटिव्हिटी होती. तर मी त्याला म्हटलं की हे तुझ्यात कशामुळे आलं एवढी पॉझिटिव्हिटी आणि एवढं असं हे, तर तो म्हटला मी विपश्यना करतो. तर मी म्हटलं त्याला म्हटलं म्हणजे काय, तर त्यांनी सांगितलं की हे इट्स अ काइंड ऑफ मेडिटेशन अँड यू नाउ डेज देर आर विपश्यना सेंटर्स इन एव्हरी सिटी अँड एव्हरी गाव, सो यू कॅन डू इट एनिवेअर. So he told me that you go for Vipassana, it will be good for you. So it was before our marriage, before my surgery, when I used to get epileptic seizures. So it was in that period. So I went for my first course of Vipassana, and that taught me a lot, like to see myself, to see within, and to understand myself. And that helped me to live with epilepsy better. And that helped me to in this work as well. सो ये सब जो है ना, तो विपासना में एक स्पेसिफिक वर्ड रहता है, वो है संवेदना. तो
वो जो बोलते हैं कि आपकी आपको हमेशा कहीं कहीं संवेदनाएं होती है, होती है। बाजू को लोग जो बोलते हैं उसके भी संवेदना होती है, या आपको हवा लगती है तो भी एक स्किन को भी संवेदना होती है, आपको अंतर्मन के भी संवेदना, दुख आनंद सब रहता है। फीलिंग फीलिंग तो यस, दोज आर द फीलिंग्स। यस, सो दोज आर द वेदर फीलिंग्स। फिजिकल और इमोशनल, इट्स अ यस फीलिंग। यस, और वो एक्चुअली विपासना में ये सिखाया है कि आपको जो कुछ संवेदना हो रही है, यदि आपको सामने वाला कोई बोला और बहुत एंगर आया है, कोई आनंद हुआ, कुछ भी हुआ, बट यू हैव टू सी योर संवेदना, म्हणजे आपण आपल्या संवेदनांकडे तटस्थपणे पाहू शकलो पाहिजे। म्हणजे सडनली राग येऊन बर्स्ट आउट होणं किंवा अशा ज्या गोष्टी असतात, तर ह्या सगळ्याचा आपल्याला खूप उपयोग होतो। सो आय थॉट दॅट इफ आय एम स्टार्टिंग अन एनजीओ, आय हॅव टू बी सेन्सिटिव्ह, आय हॅव टू वर्क व्हेरी सेन्सिटिव्हली, आय हॅव टू कीप माय आईज ओपन, अँड आय हॅव टू अंडरस्टँड पीपल विथ एपिलेप्सी, सो आय चोज दिस नेम संवेदना। That's a beautiful, the most beautiful explanation one could ever give. So I would like to tell one thing, correct me if I'm wrong, Yashoda, please. बऱ्याच जणांना असं वाटतं की मेडिटेशन करणं म्हणजे गप्प बसणं, ध्यान धरत राम राम, व्हॉटएव्हर द फेथ इज, मला काही कोणाच्या फेथ किंवा धार्मिक ह्याच्यावरती इन्सल्ट करायचा नाहीये, कॉशनरी नोट मी आधीच सांगते, हे असं केल्याने ह्याला मेडिटेशन म्हणतात. बरेच जण प्राणायाम करायचा प्रयत्न करतात, आता ज्यांचे कंट्रोल्ड सीजर्स आहेत ते कदाचित प्राणायाम करू शकतात, पण ज्यांचे अनकंट्रोल्ड सीजर्स आहेत किंवा असं शांत बसल्याने तुमचा मेंदू इनवेरिएबली इलेक्ट्रिकल सर्जेस त्या भागात पोचून तुम्हाला एक सीजर येऊ शकते. सो प्राणायाम एस्पेशली, मी तर जेव्हा केव्हा प्राणायाम करायचा प्रयत्न केलाय ते माझ्यासाठी घातक ठरलेलं आहे, त्यामुळे मी लोकांना नेहमी सांगते की प्राणायाम नाही, वेगवेगळे कुठले तरी ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करा, कारण खूप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस आहेत ह्या जगात, फक्त प्राणायाम एकच नाहीये. तर इज इट ट्रू, हे खरं आहे का हे फक्त माझ्याच बरोबर घडतं? नाही, मला असं वाटतं की तुम्हाला कोणत्याही टाईपचं मेडिटेशन करायचं असेल तर ते स्वतःच्या मनाने करू नका, ते तुम्ही नीट शिकून घेऊन करावं असं मला वाटतं नेहमी। म्हणजे तू म्हणतेस ते बरोबर आहे की की उगाचच्या उगाच स्वतःच्या मनाने निर्णय घेऊन श्वासावरचे प्रयोग वगैरे करायला जाऊ नये, तर ते अंडरस्टँडिंग इज मोर इम्पॉर्टंट, अंडरस्टँडिंग फर्स्ट इज मोर इम्पॉर्टंट बिफोर डुईंग एनिथिंग। तर जसं आम्ही आता योगा आणि एपिलेप्सी यावरची पण सेशन्स घेतो की तुम्ही काही शीर्षासन करू नका, पण अनेक योगासनं अशी असतात की ज्याने तुम्हाला बरं वाटतं, तर त्याच्यामुळे विथ द गुड टीचर, तर त्याच्यामुळे आजकाल तर ऑनलाईन पण क्लासेस असतात, तर त्याच्यामुळे परफेक्ट टीचरकडनं शिकून मगच योगा करा। किंवा आजकाल जसं विपश्यना असतं तसं कितीतरी असतं, की ते श्री श्री रविशंकर असो किंवा कुठलाही असो, नाही पण बरं कुठलंही म्हणजे मेडिटेशन पण तुम्ही नीट समजून घेऊन करा। पाहिजे तर त्या त्या विषयीचं आधी काउन्सिलिंग सेशन सुद्धा घ्या की आपण काय करणार आहोत। आणि आजकाल उलट होतं की लोक आधी गुगल करतात आणि मग स्वतःचं ज्ञान त्याच्यात वापरतात, पण त्यापेक्षा त्या व्यक्तीकडून माहिती करून घेणं हे जास्त महत्वाचं आहे असं मला वाटतं। आणि मग तुम्ही त्याच्यापैकी कोणतंही मेडिटेशन स्वीकारलं तरी चालेल, पण मी त्याच्यात एक गोष्ट सांगेन की ह्याबद्दल अनेकांच्या मनात एक फोबिया असतो की बसून डोळे मिटून ध्यान करणं वगैरे, तर ते फक्त मेडिटेशन नाही। आता समजा समजा मला गाण्याची आवड आहे, समजा मला तंबोरा घेऊन गायचं आहे, तर ते सुद्धा एक प्रकारचं तेही अतिशय छान मेडिटेशन मेडिटेशन आहे. आहे। समजा कोणाला एक्झॅक्टली कथकची आवड आहे किंवा ऍक्टिंगची आवड आहे किंवा कसलीही, फॉर ऑल द ऑडियन्स हू
आर स्टिल ऑनलाइन, गड़बड़ हो गई थी इसीलिए मीटिंग बीच में गायब हो गई, बट वी आर वेटिंग फ्रॉम माय एंड, गड़बड़ हो गई, सो वी आर वेटिंग फॉर यशोदा मैम टू जॉइन अस अगेन. I'm just messaging her. So yes, till now we have spoken about how Samvedana Foundation works and how you can find the link in the description box below. I will be adding it, so do not worry about that. And yes, once she joins again, we will talk about the remaining few topics, like just two more questions left. So yes, let's just wait for her. And yes, we are back due to some technical fault. हम गायब हो गए थे लेकिन हम वापस आ गए. तो हम बात कर रहे थे कि कुछ आसन जो जिनको एपिलेप्सी है उन्होंने नहीं करने चाहिए, एंड बाकी आसन लोग कर सकते हैं, योगासन. सो आप बता रहे थे. हाँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि जिनको एपिलेप्सी है तो उन लोगों ने कुछ गाइडेंस लेके ही करना चाहिए. और वैसे भी जब आपके सीजर्स पूरे कंट्रोल में आ जाता है तभी भी केयर लेना ही चाहिए. ऐसा कुछ ये नहीं कि अभी कुछ भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं. पर हर एक की परिस्थिति अलग रहती है कि कई लोगों को प्राणायाम की डेफिनेशन और ध्यान की डेफिनेशन अलग रहती है. कई लोगों को वो इजीली जम जाता है, कई लोगों को बिल्कुल त्रास नहीं होता है, तकलीफ नहीं होती है, कई लोगों को होती है. तो हर एक का वी हैव टू अंडरस्टैंड अवरसेल्फ. एज आई वाज सेइंग, खुद को पहचानना चाहिए, खुद के मन को क्या चाहिए, खुद के शरीर को क्या चाहिए, ये सब समझ के हमें करना है और ठीक से सीख के करना चाहिए. सिर्फ गूगल के सीख से नहीं करना है, तो अच्छे ट्रेन्ड पर्सन से सीख के करना है. आजकल गूगल से तो एक पिंपल से कैंसर तक लोग पहुंच जाते हैं. और मुझे ये भी लगता है कि जहां जहां हमें खुद का मन, अपना मन रमवणं म्हणतो ना, तो ते फार महत्वाचं आहे. कि मेडिटेशन, हम जैसे बोल रहे थे कि मेडिटेशन सिर्फ ध्यान में ही नहीं, तो आपकी कोई आर्ट में भी हो सकता है. इवन कुकिंग इज एन आल्सो एन आर्ट, कोई भी आर्ट हो सकती है. जो आर्ट आपको पसंद है वो करके भी आपका मेडिटेशन हो सकता है. इवन वॉक को जाना, रनिंग को जाना, भांडे घासणं. आई कीप टेलिंग पीपल भांडे घासणं सर्वात मस्त मेडिटेशन आहे, किंवा घरकाम करणं. कारण अगदी अगदी. आणि मी काय म्हणते माहिती का, कि घराची स्वच्छता ती मनाची स्वच्छता. आपण जेव्हा सगळं घर स्वच्छ करतो, किंवा आपण जेव्हा आपलं कपाट दिवाळीच्या वेळी आवरतो, तेव्हा आपल्याला खूप बरं वाटतं आणि आपलं मनच स्वच्छ झाल्यासारखं वाटतं. करेक्ट. सो तुमची सर्जरी झालेली आहे तरीही तुम्ही औषध घेता? सो मी बाय चॉईस घेते. ओके, सो बाय चॉईस. सो देर आर पीपल हु मोर ऑर लेस they think that ye medicine kab ek bar chhoot jaye, so how would you guide them, how would you tell them ki hey, it's okay to take medicines? How do you counsel people when they come to you with that? Main hamesha kehti hu ki hum jo medicine lete hain, so we have to be thankful to our medicines, because we are living seizure free life because of them, because of those medicines. जब मेडिसिन नहीं रहती है तो हमें मालूम है, हम जब भूल जाते हैं तो मिर्गी का दौरा आ सकता है. सो वी शुड नॉट हेट अवर मेडिसिन, इनफैक्ट वी शुड बी थैंकफुल टू देम. और लोग कहते हैं कि कई साइड इफेक्ट है, ब्ला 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 वगैरह वगैरह वगैरह. पर मतलब यू कांट से नो टू देम. आजकल जैसे डॉक्टर बताते हैं कि क्रोसिन या कॉम्बिफ्लम इतने इजीली लेते हैं लोग, या कोई भी ऐसी टैबलेट हो जिसका बहुत एडवर्टाइज होते हैं वो इतने इजीली लेते हैं, पर डॉक्टर बोलते हैं उसके भी साइड इफेक्ट होते हैं, आपको मालूम है क्या? तो हाँ, होते ही है. हाँ,
पर एपिलेप्सी के बारे में लोगों को यही बहुत ज्यादा दिखता है कि हाँ मेडिसिन और साइड इफेक्ट, यही बारे में ज्यादा सीखते हैं। तो मुझे ऐसा कहना है कि इफ़ यू थिंक अबाउट योर मेडिसिन पॉजिटिवली, इट विल यू विल गेट द इफेक्ट पॉजिटिवली। एंड ऑन द अदर हैंड, इफ यू हेट योर मेडिसिन, इफ यू थिंक अबाउट इट वेरी निगेटिवली, यू विल नॉट गेट दैट असर। तो ये तो मतलब दिस फिलोसफी इज इट कैन होल्ड ग्राउंड फॉर एवरीथिंग इन लाइफ। इट्स योर पर्सपेक्टिव। यस अगर आप किसी भी चीज के बारे में पॉजिटिवली देखें तो वो अच्छी ही लगेगी। कोई भी चीज हो, अगर एक अच्छे से फूल की तरफ भी अगर आप नेगेटिवली देखें तो वो गंदी ही दिखने वाली है। सो इट्स ऑल अबाउट हाँ पर्सपेक्टिव। सो एनी पार्टिंग वर्ड्स बिफोर वी रैप अप दिस इंटरव्यू? लाइक एनी पार्टिंग वर्ड्स टू द यूथ, to the youth and especially the parents of those youth, जो आई टीनेजर विल से हाँ हैं या फिर मतलब from the age of 15 to 20। आई विल टेल दैट प्रोजेक्ट योर एपिलेप्सी प्राउडली, डोंट फील शाय अबाउट इट। And to the parents, because जैसे कि हमारे शुरुआत में आपने कहा था कि कभी कभी 20 साल की बच्ची को भी आजकल पेरेंट्स ही मतलब इंडिपेंडेंट नहीं बना रहे। तो एनीथिंग पॉजिटिव? पेरेंट्स का मेरा यही कहना है कि बच्चों को बचपन से इंडिपेंडेंट बनाना सीखो। ये सब सभी टाइप के पेरेंट्स को वैलिड है, पर बच्चों को बचपन से ही इंडिपेंडेंट बनाना सीखो। और तो वो इंडिपेंडेंट बनाने से उनसे उनके मन में जो कॉन्फिडेंस पैदा हो जाता है ना, वो बहुत अच्छी चीज है। So thank you so much, Yashoda, for joining us. I just hope the entire video is actually recorded, converted, and everything, fingers crossed. And accept epilepsy, you guys. Yes, and thank you so much, Ketki, for doing such wonderful work. This is really, really, really nice thing you are doing. That interviews and the YouTube channel and everything is very nice. It's a great awareness. And so thank you so much for inviting me here. And people, the listener can surely contact me. We will give our email ID and so on there. And they are always welcome to our center. Everything will be Thank in you. the description box. Yes, yes, yes. Thank you so much, Ketki. Thank you so much, Yashoda. And as always, while signing off, if you have any questions regarding anything, you can contact Samvedana, you can contact me. We are always there to help you out. Stay strong, keep fighting, and as always, stay happy, stay golden.